एलोपैथिक मेडिसिन है। जैसे कि अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ जमा है, खांसी आ रही है बहुत ज़्यादा, तो आप उसमें हिपर सर्फ ले सकते हैं 30 पावर में। सुबह दोपहर शाम 4-4 दिन दवा ले सकते हैं, बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका। अगर साथ में आपका सर भी दर्द कर रहा है, बहुत ज़्यादा सर दर्द कर रहा है, साथ में जुकाम है, तो हिपर सर्फ के साथ आप ब्रेनिया ऐड कर सकते हैं। सर दर्द, बदन दर्द, ऐसी बीमारियों में इन दोनों मेडिसिन को ऐड कर लीजिए। 4-4 दिन दवा सुबह दोपहर शाम 3 बार लेंगे। अगर साथ में अगर चेहरा तमतमाया हो, चेहरा लाल हो, बहुत बुखार हो, तो उसमें आप बेलाडोना भी ऐड कर सकते हैं। ब्रेनिया, बेलाडोना, हिपर सर्फ, BBC याद करेंगे, ब्रेनिया, बेलाडोना, हिपर सर्फ, ये तीनों मेडिसिन की 4-4 बूंद दवा आप सुबह दोपहर शाम 3 बार लें। ज़्यादा समस्याएं बढ़ रही हैं तो आप उसको 1-1 घंटे पर ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर नेक्स्ट डे अगर जैसे आपका थोड़ा सा बीमारी वीक हो रही है, कमजोर रही है, तो आप धीरे धीरे आप दिन में सुबह दोपहर शाम 3 बार कर दें, 4-4 बूंद दवा, और 1 हफ्ते तक खाएं। हालांकि आपको आराम 1 ही दिन में मिल जाएगा, लेकिन 1 हफ्ते खा लेंगे तो आपको बहुत जल्दी रिस्पॉन्स मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करें, शेयर करना भूलिएगा। थैंक यू।